myself Sarath Kumar Raut from Kendrapada, Odisha. निजे मो ये भिडियोटी करिवार प्रथम उद्देश्य होची कि भारत कोण अनुकोण रे भिडियोटी पहुँचवा दरकार कारण मु निजे जने गोटे बहुत ठंडा पेसेंट इसनफुलिया थायराइड ठंडा काश छिंक ज्वर सब बेले मते लागी रहे जा हो एमिति बहुत एलोपैथी मेडिसिन बहुत दिन खाइबा परे जने बंधु मोर देखाइले जे कि से मते ये वार्ता देले कि तो तमे संपूर्ण मुक्त होवा पई मु तुमको ये आयुर्वेदिक मेडिसिन प्रोडक्ट्स दौची ये खाई आप पूरा आरोग्य लाभ करेंगे जहाँ हो से बंद देवा मु मोर से प्रोडक्ट खाई मोर इसनफुलिया थायराइड ठंडा काश छिंक ज्वर आज को 6 मास संपूर्ण से मुक्ति हो सारे मुक्ति होगा संगे संगे यही केन्द्रापड़ा छोटिया माटी में मु 30 रु अधिक लोक संपूर्ण पूरा भल कर सारे से कौन एलोपैथी कि आयुर्वेदिक कौन मेडिसिन आवश्यकता ना भिडियोटी कर माने मोर जो प्रोडक्ट खाई अमृत समान प्रोडक्ट से यही 3टी प्रोडक्ट मु आपको बर्तमान देखा ब्रह्म रसायन A2 कोलेस्ट्रम पंचतुलसी अमृत समान प्रोडक्ट को खाई एथिरे मु पूरा मजी जाई सारे जे को प्रोडक्ट कौन भल मंद मु पूरा बांटी दौची लोक मध्य जहा हो ये भिडियोटी की समस्त पाखे जाए पहुँचू भारत कोण अनुकोण समस्त पाखे पहुँचू ठंडा इसनफुलिया थायराइड समस्ते समस्त परिवार को नहीं दे समस्ते पूरा खुशी रुहतु तले दि जाइए मोर से मोबाइल नंबर को जोगाजोग करूँ आप नंबर जोगाजोग कले पाइपर। जय जगन्नाथ, जय डॉक्टर।